शहर की सड़कों पर तेजी से भागती एक कार। अंदर बैठे चोर पुलिस से बचने की कोशिश कर रहे हैं। अचानक चोरों ने एक बम फेंका। धमाका। पुलिस की गाड़ी आग के गोले में तब्दील हो गई। तभी उसके दिमाग में एक आइडिया आया। उसने अपना फोन निकाला और अमेज़न खोला। एक क्लिक में नई गाड़ी ऑर्डर कर दी। मैंने कार को देखा। गाड़ी काफी बढ़िया थी, स्मूथ लग रही थी और देखने में भी सॉलिड थी। उन्होंने ड्राइवर को थैंक यू कहा और तुरंत कार में बैठ गए। कीज इग्निशन में लगाई, इंजन स्टार्ट की। कार की पावर फील करते ही इंस्पेक्टर शर्मा को कॉन्फिडेंस आ गया। जीपीएस पर चोरों की लोकेशन ट्रैक की। वो अभी भी शहर में ही थे, ट्रैफिक में फंसे हुए। इंस्पेक्टर शर्मा ने एक्सीलरेटर दबाया और निकल पड़े। इस बार चोरों की खैर नहीं।